तमुद रिजॉर्ट पानी में डूब गया। उसका बाद पूरा ये अभी पानी का बीच में है, यहाँ रेस्क्यू के लिए आया है। ये तमुद, ये हमारा पाइतर ड्राइवर। उसका बाद ये मिमी है यहाँ में। ये नदी का बीच में था ये जो रिसोर्ट, जो ढाबा जो, इसमें अभी अबू फिर निकलेगा, तमुद अबू यहाँ से। तो फिर वो निकलने का बाद हम लोग यहाँ से फिर निकल जाएगा। चलो, पानी इतना बुरा हो गया, उस साइड भी और उस साइड भी पूरा पानी भर्ती हो गया। यहाँ आगे में भी पूरा पानी खत्म। ये है ओयान नदी। ओयान नदी में यहाँ इतना पानी भरा हो गया। अभी बारिश भी ज़ोर से हो रहा है। तो ये मैं हूँ, उसका बताइए अभी रेस्क्यू टीम। ये है, थैंक यू।